नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोग इस वीडियो में देख रहे हैं, इस पीक्यूसी रोड में क्रैक आ गया है जो कि फुल डेप्थ क्रैक है। और ये क्रैक जो दोस्तों आया है डीएलसी सेटलमेंट के कारण आया है। इस कंक्रीट के नीचे जो डीएलसी की कंक्रीट है उसमें भी अगर आप इसको कोर कट करेंगे तो उसमें भी आपको इसी तरीके का एक लंबा क्रैक देखने के लिए मिलेगा। और हम लोग, हमारी टीम लोग इसकी रिपेयरिंग, मेरी जो टीम है इसकी रिपेयरिंग कर रही है। वीडियो पसंद आता हो तो दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। और इस वीडियो में हम लोग इसमें क्रॉस स्टिचिंग मेथड का यूज़ करेंगे इसको रिपेयर करने के लिए। और अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।